सजग असलेलं एकमेव व्यक्ती भारत न्यूज फोर्टी फोर बातमी नि ही भिंदात डीजी शिपिंगच्या एक ऑगस्ट रोजीच्या आदेशामुळे सुमारे पन्नास हजार ते एक लाख भारतीय नाविकांच्या करियरवर गडद सावली आली आहे ग्लोबल सीफियर्स युनियन ऑफ इंडिया जी एस यू आयने या निर्णयाला तीव्र विरोध दर्शवून त्याला नाविकांच्या भविष्यावर कोसळलेली बेकारीची कुऱ्हाड असे संबोधले आहे भारतातील वैद्य एस टी सी डब्ल्यू प्रमाणपत्र धारकांना डावलून विदेशी समुद्री प्रशिक्षक संस्थांना निर्बंध लादणारा हा आदेश मर्चंट शिपिंग कायद्याच्या विरोधात असून त्याला न्यायालयात आव्हान देण्यात आले आहे जी एस यूआयचे -E सदस्य गौरव पोरवाल यांनी दाखल केलेल्या रिट पिटीशननुसार न्यायालयीन लढाईस प्रारंभ झाला असून आदेशाला दिलासा मिळाल्याची माहिती पत्रकार परिषदेत देण्यात आली आहे हा आदेश एकतर्फी आधाररहित आणि हजारो तरुणांच्या आशांवर पाणी फिरवणार आहे असा आरोप करत जीएसयूआयने लोकशाही मार्गाने तीव्र आंदोलनाचा इशारा दिलाय सरकारने जर नाविकांच्या हिताचा विचार केला नाही तर संपूर्ण जबाबदारी असेल असा स्पष्ट इशारा शिष्टमंडळाने दिला पत्रकार परिषदेत गौरव पोरवाल ॲडव्होकेट विमल झा मिस्टर सिन्हा रमेश गोरे यांच्यासह अनेक कायदेशीर तज्ज्ञ उपस्थित होते नाविकांचा संघर्ष आता न्यायालयात आणि रस्त्यावरही पेटणार ऐसा सज्जड़ इशारा सरकार ला दे आ गौरव कोरवाल ग्लोफल ग्लोबल सीवरस यूनियन ऑफ इंडिया जिसके भी जिसके की चेयरमैन आमदार बाला राम पाटिल साहब हैं हमने अभी जो लड़ाई चल रही है डीजीशिपिंग पे वो आठ जो उन्होंने अभी सर्कुलर थर्टी वन पब्लिक टू जीरो टू फाइव इशू किया जिसमें कि फॉरेन फ्लैग्स लाइक पनामा वेलेज कोक साइलेंट्स एंड अदर कंट्रीज वो जहाँ पे ब्लॉक करने जा रहे थे कि ये ज, ये जब तक वेरीफाई नहीं होते हैं तब तक, तक हम इन सीवेंस को ज्वाइन नहीं करने देंगे इसके लिए हम लोगों ने 27 जुलाई 2025 को माननीय हाईकोर्ट में एक पिटिशन फाइल करी जिसका ऑर्डर एक तारीख को निकला और एक तारीख के ऑर्डर में सारी दलीलें सुनने के बाद माननीय कोर्ट ने हम लोगों के और नाविक भाइयों के फेवर में डिसीजन दिया कि कोई भी अथॉरिटी साइन ऑन और साइन ऑफ से उन नाविक भाइयों को नहीं रोक सकती और कोई भी परमिशन उन्होंने डीजी शिपिंग को नहीं दिया कि आप इसमें कोई भी इंटरफेरेंस कर सकते हैं इस बीच किस तरह अभी जिस तरीके से मैंने आपको दिखाया कि कल पांच अगस्त को माननीय हाईकोर्ट के ऑर्डर पास होने से पहले ही उन्होंने सर्कुलर नंबर थर्टी पर 2025 को रिवाइज करके अपलोड किया तो यह माननीय हाईकोर्ट की अवहेलना है जिसके लिए हम लोग कंटेम्प ऑफ कोर्ट 100% परसेंट कल फाइल करेंगे और अगर डीजी शिपिंग ने इस तरीके की एक्टिविटीज को नहीं रोका तो जिस हद तक जाना हुआ हम उस हद तक जाएंगे लेकिन हम कोई भी सीफर कमेटी के ऊपर कोई भी दादागिरी बर्दाश्त नहीं करेंगे हमारे साथ में लाखों सीकर जुड़ेंगे और ये जो सिलसिला है ये हमेशा के लिए चलता रहेगा आपने कोई हमने समिति गठन में आज हमने देखा कि हमारे सब में एडवोकेट विमल झा जी हैं रमेश जी हैं कैप्टन सिन्हा जी हैं इस तरीके से अभी हम लोग सबको डिस्क्लोज नहीं कर सकते क्योंकि इसमें मैं आपको जिस इस तरीके से बोला कि सारी अथॉरिटीज डीजी शिपिंग के पास में है अगर वो आर कंपनीज़ को हम सामने लेते हैं तो आर लाइसेंस को कैंसिल करने की बात करने लगते हैं हम अगर किसी सीफेरेंस को फ्रंट पर लेते हैं तो वो इंडोर्स ब्लॉक करने की बात करने लगते हैं अगर कोई भी बक, अगर हम आ, किसी शिप ऑर्डर को सामने लेते हैं तो वो शिप खड़े होने की बात करने लगते हैं तो इस तरीके से सब लोग कहीं ना कहीं डरे हुए हैं लेकिन आपके मीडिया के थ्रू जब ये सारी चीजें डीजी शिपिंग तक पहुंचेगी तो मुझे लगता है कि हम सीटिंग फ्रेटर्निटी की जो ये डर है वो बाहर निकाल पाएंगे आम्ही गौरवजींच्या बरोबर आहे त्यांनी जे आंदोलन ठरवलं तर त्याच्यात आंदोलन जर त्याचं ठरवलं तर त्या आंदोलनात पण आम्ही सहकार्य त्यांना करणारच आहे आणि सर्व सी आम्ही राहणार आहोत भारत न्यूज 44 फोर सा भूषण सालंखे नवी मुंबई अशाच नवनवीन अपडेट्स सा बगत रहा भारत न्यूज 44 फोर सत्या प्रकाश बार विश्वास